بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، صدق الله العظيم. عزیز بزرگو، سورہ نحل 14واں پارہ، اس کی یہ آیت نمبر 97 تلاوت کی ہے میں نے. اس آیت کے ضمن میں چند باتیں ذکر کرنی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو زندگی عطا فرمائی، جوانی عطا فرمائی، تندرستی عطا فرمائی، اللہ کا بے حد احسان ہے. لیکن اب یہ زندگی گزارنے کے طریقے کیا ہے؟ بھئی ہم یہ دنیا میں آئے ہیں، ہم اس دنیا میں، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے، اس زندگی کے گزارنے کے طریقے کیا ہو سکتے ہیں، کیسے گزارنی چاہیے یہ زندگی؟ بہت سارے طریقے ہیں زندگی گزارنے کے. ایک ہوتی ہے شاہانہ زندگی، ایک ہوتی ہے فقیرانہ زندگی، ایک ہوتی ہے دیہاتی زندگی گاؤں والی، ایک ہوتی ہے شہری زندگی. ایک ہوتی ہے نفس پرستی والی زندگی، اور ایک ہوتی ہے خدا پرستی والی زندگی. حقیقت میں پوری دنیا کے انسانوں کی اگر زندگی اٹھا کر دیکھی جاوے تو شاید یہ آخر میں جو دو زندگیاں ذکر کی ہے اسی کی کیٹیگری میں ساری دنیا کے انسان آ جائیں گے. یا تو نفس پرستی والی زندگی گزار رہے ہیں یا خدا پرستی والی زندگی گزار رہے ہیں. نفس پرستی والی زندگی کا مطلب، یعنی اگر اس کا دوسرا معنی اگر دیکھا جاوے تو جس کو کہہ سکتے ہیں مصنوعی زندگی، بناوٹی زندگی، دکھاوے کی زندگی، اور خدا پرستی والی زندگی حقیقی زندگی، جس زندگی میں سکون ہے، جس زندگی کے اندر نہ کسی سے کچھ لینے کی امید ہے، نہ کسی طریقے سے کسی خسارے اور نقصان اور کسی چلے جانے کا کوئی خوف ہے انسان کو. بس یہ دو ہی طرح کی زندگی ہے حقیقت میں اگر دیکھا جاوے تو. اب ہمیں اپنی زندگی میں غور کرنا ہے کہ ہمیں کس طریقے کی زندگی کو گزارنا ہے، ورنہ جس انسان کو پوری دنیا کی ساری نعمتیں بھی حاصل ہو جاوے لیکن اس کے باوجود اس کی زندگی میں بعض مرتبہ سکون نہیں ہوتا ہے. دنیا کا بہت مالدار ترین شخص جو گزرا ہے، حقیق ایسا ذہنوں میں بیٹھ گیا ہے، سامان ہوں گے، مادیت ہوگی، پیسے ہوں گے، مکان ہوگا، جائیداد ہوگی، ساری چیزوں کی ریل پیل ہوگی، تو شاید ان چیزوں کی وجہ سے لائف بیلنس ہو جائے گی، زندگی اچھی ہو جائے گی. لیکن ایسا ہے نہیں ہے حقیقت میں، ورنہ تو دنیا کا بہت مالدار ترین شخص شاہ ایران، ایران کا جو بادشاہ ہے، اس کے بارے میں لکھا ہے کہ مسلمانوں کے حملہ کرنے سے پہلے اس کی حالت کیا تھی، 12,000 لونڈیاں یا کہہ سکتے ہیں بیویاں اس کے حرم کے اندر موجود تھی. یعنی شاید بعضوں کے پاس تو ایک رات گزارنے کا بھی موقع اس کی پوری زندگی میں نہیں آیا ہوگا. اور جس وقت وہ بھاگا ہے اس وقت اس کے ساتھ تقریباً 1,000 غلام اور تاج تخت
पता नहीं क्या कुछ चीजें थी उसके साथ, लेकिन उसकी जिंदगी के हालात में ये बात लिखी है कि वो इन सब साजो सामान तमाम चीजें होने के बावजूद वो बहुत ही ज्यादा बेसुकूनी की जिंदगी के अंदर मुब्तला था। इसके बरखिलाफ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को उठाकर देखें, साजो सामान कैसा है। कल रात ही हदीस के अंदर बात गुजरी है, अम्मी आयशा रजी अल्लाह ना फरमाती है कि जब हुजूर दुनिया से रुखसत हुए तो हमारी अलमारी के अंदर बस थोड़े से जौ रखे हुए थे, जिसमें से मैं निकाल कर थोड़ा सा पका लेती थी और वो बहुत दिन चले। हालांकि थे थोड़े से, लेकिन वो बहुत दिन चले। उसकी वजह ये थी कि बरकत, हुजूर के हाथ लगने की बरकत। लेकिन जब मैंने उसको नाप लिया, देख लिया, उसको निकाल के गिन लिया, तो वो खत्म हो गए। लेकिन बतलाना ये मकसद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के अंदर और सहाबा की जिंदगी के अंदर ये तमाम किस्म का साजो सामान, तमाम किस्म की राहत तलबी, तमाम किस्म की आराम देने वाली चीजें, जिसको कह सकते हैं लग्जूरियस लाइफ, जिसको कह सकते हैं ऐसी जिंदगी हो जिसमें सारी चीजें हमें सुकून वाली हासिल हो जावे। हर वो चीज मैं हासिल कर लूँ जो चीजें मुझे आराम पहुंचा सकती है, उस सारी चीजें नहीं थी नबी की जिंदगी में। बल्कि हाल ये था, मैं आयशा फरमाती हैं, दो दो महीने गुजर जाते थे, चूल्हा नहीं, आग नहीं जलती थी घर में। जब आग नहीं जलती थी खाना नहीं पकता था, तो फिर गुजारा, कहा कि दो काली चीजें थी, खजूर खा लेते, पानी पी लेते थे, इस पर गुजारा था। लेकिन उनकी जिंदगियां जब उठाकर पढ़ते हैं, सीरत में जब गौर करते हैं, अम्मे आयशा रजी अल्लाह अन्हा की सीरत में देखते हैं, तमाम बीवियों की जिंदगी में देखते हैं, तो सारी खुश है। आज दुनिया तरक्की करके पता नहीं कहां से कहां चली गई, यानी आज दुनिया ने बहुत सारे सॉल्यूशन तलाश कर लिए हैं। जैसे बाज़े मर्तबा होता ये है कि भाई ये चीज़ हल नहीं हो रही है, तो इसका हल, इसका बदल क्या हो सकता है, ऐसे नहीं तो ऐसे, तो हर चीज़ का बदल इंसान दुनिया ने तलाश कर लिया है। लेकिन इसके बावजूद सबसे ज़्यादा डिप्रेशन के शिकार जो दुनिया आज होती जा रही है, इससे पहले पिछले ज़माने में नहीं थी। वजह उसकी क्या है? हकीकी जिंदगी जो इंसान के पास होनी चाहिए, हकीकी जिंदगी का मतलब ये है तकल्लुफ से पाक हो, बनावटी जिंदगी से इंसान पाक हो। जो मिला उस पर गुजारा, जो मिला उसको पहन लिया, जो मिला उसको खा लिया। आज दुनिया बेतकल्लुफी और बनावटी वाली जिंदगी अपनाने की वजह से बहुत सारी परेशानियों के अंदर घिर चुकी है। वरना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को उठाकर देखे कि आपके पास सहाबाए किराम की ऐसी जानिसार जमात मौजूद थी, ऐसी जानिसार जमात मौजूद थी कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पूछते, किसी काम के बारे में मशवरा देते, तो सहाबा की जबान से ये निकलता कि हुजूर आप इशारा फरमाएं। वो सुलह हुदैबिया जब हो रही थी, तो मुशरिकीन की तरफ से एक शख्स आए और वो हुजूर को और सहाबा को बराबर देख रहे थे, और उन्होंने आकर जो रिपोर्ट मुशरिकीन के सामने पेश की, तो उन्होंने कहा कि मैंने ऐसा बादशाह, मैं तो दुनिया का सफर कर चुका हूं, मैं तो दुनिया के बादशाहों के दरबारों में पहुंच चुका हूं, मैंने तो सब सब जगह के प्रोटोकॉल देखे हैं, तमाम जगहों के बादशाहों के, कि वो बादशाह कैसी जिंदगी गुजारते हैं, उनके रियाया पर कैसी चलती है, वो जब खड़े होते तो सारे खड़े हो जाते हैं। लेकिन ऐसी बादशाहत मैंने पूरी दुनिया के बादशाहों की नहीं देखी है कि यहाँ बादशाह का हाल ये है कि उनके साथ जो लोग हैं, उनकी जो रियाया है, उनके जो मातहत है, उनके जो साथ रहने वाले हैं, जब वो पानी लेकर वजू करते हैं तो उनके वजू का पानी नीचे नहीं गिरता, उससे पहले वो उठाकर मल लेते हैं। ऐसी ऐसी मोहब्बत, तो ये जानिसार सहाबा थे। जाहिर सी बात है, हुजूर अगर कोई हुक्म फरमाते किसी काम के लिए तो कोई मसला ही नहीं था। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी उठाकर देखे
आपकी जिंदगी तसन्नो, बनावट, तकल्लुफ, ये सारी चीजों से पाक थी। मस्जिद कुबा इस्लाम की पहली मस्जिद बनी है, मस्जिद नबवी उसके बाद तामीर हुई है। उसके बाद कई ऐसे मौके आए हैं जहां गजवात के अंदर खिदमत करने का या इसी तरीके से किसी काम का मौका पड़ा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ हुक्म फरमाते, सहाबा जानिसार थे। लेकिन मस्जिद नबवी की तामीर हो, मस्जिद कुबा को बनाना हो, गजवे खंदक के अंदर खंदक खोदनी हो, गजवे अहजाब के अंदर अगर किसी जगह कोई काम का मसला हो, तो जहां सहाबाए किराम मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं, वहीं पर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के अंदर भी कुल्हाड़ी है, आपके हाथ के अंदर भी ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी काम करते हुए नजर आ रहे। वजह उसकी सबसे बड़ी ये थी कि जिंदगी जो थी वो तसन्नो और बनावट। आजकल हमारी जिंदगियों के अंदर तसन्नो बनावट, जिसको अंग्रेजी जबान का एक जुमला है, वो लफ्ज है शो ऑफ करना, जिसको हम कहते हैं शो ऑफ करना, दिखावा करना, यानी हम हकीकी जिंदगी के सुकून जो अपने लिए जीना था उससे महरूम हो गए, और हमने जो जीना शुरू कर दिया है वो लोगों के लिए, कि मैं लोगों के सामने ऐसी चीजें करने की वजह से कैसा नजर आऊंगा, पहनना लोगों की वजह से, खाना लोगों की वजह से, मकान तामीर करना लोगों की वजह से, बहुत सारी ऐसी जिंदगी, और हमारा जुमला ही हो गया जबान पर लोग क्या कहेंगे, ये तो जुमला ही हो गया जबान पर भी। जाहिर सी बात है, जब हमने वो एक भी किताब पढ़ रहा था तो उसके अंदर ये बात लिखी थी एक तहरीर के अंदर कि लोग तो पापड़ तक पर नहीं छोड़ते हैं। एक बारात के अंदर किसी जगह पर एक बाराती को पापड़ नहीं मिला तो उसकी वजह से लाखों रुपए खर्च कर दिए, हालांकि मेजबान ने मेहमानों के ऊपर लाखों रुपए खर्च कर दिए, लेकिन उस तक पापड़ नहीं पहुंचा तो उसने पूरे लाखों रुपए को सत्यानाश कर दिया, कहा ये तो कोई दावत हुई कि हम तक ये चीज पहुंची ही नहीं। इसलिए इहयाउल उलूम में इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अली रजी अल्लाह अनु के हवाले से एक बात लिखी है कि हजरत अली रजी अल्लाह अनु फरमाया कि अगर मेरी अगर कोई दावत करना चाहता है तो जैसे बाज़े अकाबिरीन आते हैं बुजुर्ग, उनकी जिंदगियों में हकीकत में ये चीजें देखने मिलती है। अकाबिरीन की जिंदगी में बिल्कुल बनावट और तकल्लुफ से उनकी जिंदगियां पाक होती है, कोई बनावट नहीं, कोई तकल्लुफ नहीं, जो माँ हजर, बल्कि बाज़ तो कहते हैं जो माँ हजर हो, जो घर में पका हो वही ले आना, कोई बनावट नहीं। तो हजरत अली रजी अल्लाह अनु फरमाते अगर मेरी कोई दावत करना चाहता है तो उसको चाहिए कि बाजार से कोई चीज खरीद कर न लावे, कोई तकल्लुफ की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज, जितनी घर में चीज पकी हो वो सब के सब लाकर न रख देवे। और तीसरी चीज, घर वालों को भूखा हरगिज न रखे। आम तौर पर यही चीजें होती हैं जब इंसान तकल्लुफ के अंदर, बनावट के अंदर, दिखावे के अंदर जब आगे बढ़ता है तो ये सारी चीजों में तजावुज कर जाता है, आगे बढ़ जाता है। फिर उसकी वजह जाहिर सी बात है कि न लोग खुश हुए, न उसकी खुद की जिंदगी के अंदर उसकी वजह से सुकून आता है। तो इसलिए कुरान मजीद की मैंने आयत पढ़ी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मन आमिल सालिहा, जो नेक अमल करेगा चाहे वो मर्द हो या औरत हो, मिन ज़करिन औ उनसा, वहू वा मुमिन, लेकिन शर्त यह है कि वो मुसलमान हो, तो अल्लाह फरमाते हैं फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, तो हम उसकी जिंदगी बहुत बेहतर कर देंगे, बहुत अच्छी कर देंगे, बहुत अच्छे तरीके पर वो अपनी जिंदगी को गुजारने वाला बनेगा। आज फैशन, ये सारा का सारा क्या है, जितनी भी फैशन जो आ रही है वही फैशन क्यों हो रही है, उसकी वजह क्या है? फैशन कोई शरी उमूर तो है नहीं है, फैशन होने की वजह क्या है? सारी के सारी मसनूई चीज, बनावट, दिखावा। शादी ब्याह के मामले को उठा कर देख लीजिए या आम जिंदगियों के अंदर उठा कर देख लीजिए, ऐसी ऐसी फैशन है कि अगर नाखून बड़े करने की फैशन, बाल को इधर से कटवाने की, इधर से बड़े रखने की फैशन है, या लिबास के तंग और चुस्त हो जाने की फैशन है, या लिबास के बारीक हो जाने की फैशन है, या पैंट टखनों से नीचे जा रही है और पूरे मोहल्ले में झाड़ू लगा रही है, ये तमाम, और टी शर्ट या शर्ट पीछे से ऊपर होती जा रही है। हालांकि लिबास तो इंसान इसलिए पहनता है, लिबास पहनता क्यों, कि उसका सतर छुपे, उसके आजा जो है वो इंसान के छुपने वाले बने, लेकिन दिखावे के अंदर इंसान ऐसा लग गया है कि वो लिबास पहनने के बावजूद नंगा नजर आ रहा है, लिबास होने के बावजूद बेहुदा नजर आ रहा है, लिबास पहनने के बावजूद उसकी पैंट फटी हुई नजर आ रही है।
क्यों तसन्नो आ गए हैं जिंदगी के अंदर, वरना हुजूर की जिंदगी के अंदर तो इतनी बेतकल्लुफी थी, 9 बीवियां थी, 9 बीवियां हुजूर की, जब आप दुनिया से रुखसत हुए उस वक्त तो 9 बीवियां थी, लेकिन जिंदगी बनावट तकल्लुफ से इतनी ज्यादा पाक थी, वरना 9 बीवियां जिसकी हो तो उसके लिए तो हाथ के नाखून भी खुद भी अगर न काटे तो कोई मसला ही नहीं था। लेकिन हुजूर की जिंदगी में ये बात मिलती है कि आप घर में आते, कोई कपड़ा लपेटना होता, कोई चीज टांकनी होती, झाड़ू देनी होती, यानी बेतकल्लुफ थी जिंदगी। वरना आजकल हाल ये है कि एक ही बीवी है, सुबह उठकर बेड पर बैठ जाएंगे और सबसे पहले बीवी से कहेंगे एक बेड टी मुझे चाहिए पहले, तो फिर उसके बाद नाश्ता होगा, फिर उसके बाद खाना होगा, और सारी के सारी चीजें, मुझे तो उतरती हुई रोटी चाहिए, उसके बगैर तो मेरा खाना नहीं उतरेगा। उसकी वजह से हुआ क्या? उसकी वजह से हुआ क्या? बीवी परेशान हुई, वो परेशान हुई, उसकी वजह से दोनों में झगड़े शुरू हो गए। ये तकल्लुफ, ये बनावट जब जिंदगियों में आई, मस्नूई जिंदगी, जो दिखावे की जिंदगी जब इंसान के अंदर आई, तो उसकी वजह से हुआ ये कि घरेलू झगड़ों ने जन्म लिया है। वरना हुजूर की जिंदगी तो इतनी, अम्मी आयशा रजी अल्लाह ना फरमाती है, अम्मी खदीजा फरमाती है कि जब हुजूर पर वही आई तो उनके जो अल्फाज थे तो वो फरमाती हैं कि नहीं हुजूर, आप तो लोगों की कितनी मदद करते हैं, व तकसीबुल मादूम व तहमिलुल कल व तुकरि ज़ईफ, आप तो मेहमानों का इकराम करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं। बल्कि बाज़े रिवायतों में आता है कि मोहल्ले की पागल औरत, गांडी, अगर आपके हाथ को पकड़कर आपको अपनी पूरी बात सुनाती तो हुजूर बैठकर सुनते पूरी के पूरी बात। क्यों? वहां स्टेटस का कोई मसला ही नहीं था, वहां पर, वहां जिंदगी में दिखावे का कोई मसला ही नहीं था, वहां जिंदगी तसन्नों से, बनावट से, दिखावे से पूरी के पूरी जिंदगी पाक थी। इसलिए जिंदगियों के अंदर सुकून हकीकत में वहां मौजूद नजर आता था। वरना आज इंसान जब लोगों के लिए करने वाला बनाए तो उसको हर वक्त करने के बाद भी फिक्र ये रहती है कि ये सही होगा या नहीं होगा, ये दुरुस्त होगा या नहीं होगा, कि मैंने तो सारी के सारी कोशिश कर ली, अब लोगों का रिस्पॉन्स इसके ऊपर क्या होता है। इसलिए फीडबैक का जो मसला आया है आजकल, या इसी तरीके से बात पे जवाब देने का जो मसला है, वो सारा इसी पर आया कि सारे के सारे काम जो हुए वो लोगों के लिए होना शुरू हो गए। इसलिए कुरान मजीद की आयत पढ़िए, और इसी तरीके से एक और आयत है, 13वें पारे की पहली आयत, वमा उबर्री नफ्सी इन नफ्सल अम्मारतुम बिस्सू इल्ला मा रहिम रब्बी। हजरत यूसुफ अलैहि सलाम फरमाते हैं, मैं अपने नफ्स को बरी नहीं कहता हूँ, नफ्स तो हमेशा बुराई का हुक्म देता है। ये बेतकल्लुफ, ये तसन्नो या बनावट या दिखावे की जिंदगी इंसान के अंदर इस वजह से आती है कि वो नफ्स और उसकी ख्वाहिशात पूरा करने के अंदर अपनी जिंदगी में लग जाता है। इसलिए जब इंसान हकीकत में जिंदगी अगर गुजारना चाहता है तो उसको चाहिए कि खुदा परस्ती वाली जिंदगी गुजारे, अल्लाह को सामने रखकर जिंदगी गुजारे, हर कदम पर ये देखे मेरा रब, मेरा अल्लाह, इस मौके पर मैं ये अमल कर रहा हूं, इस मौके पर मेरा रब मुझसे क्या चाहता है। इसलिए हकीकी दीनदार वो होता है, हकीकी दीनदार, सही माना में दीनदार वो होता है जिसके सामने जिंदगी के हर वक्त ये बात रहे, मेरा रब इस वक्त मुझसे क्या तकाजा कर रहा है, अगर मैं उसको कर रहा हूं तो मैं सही माना में दीनदार हूं, अगर मैं उसको नहीं कर रहा हूं तो मैं सही माना में दीनदार नहीं हूं। क्यों? मैं नफ्स परस्ती पर लग गया हूं, मेरे जी ने जैसा चाहा उसके मुताबिक मैंने अपनी जिंदगी को गुजारना शुरू कर दी है। इसलिए अजीज बुजुर्गो, इस्लाम सादगी वाला मजहब है, बहुत सादा मजहब है। इसलिए आप देखें ये शादी ही के मसले को, शादी के अंदर इतनी सारी चीजें दाखिल हो गई है, जैसे शादियों के सीजन चल रहे हैं, मौसम चल रहे, वो सारी के सारी चीजें जो दाखिल हुई है, यानी जिसके ऊपर बहुत ज्यादा खर्च हो रहा है, जिसके पीछे बहुत ज्यादा, यूं समझ लीजिए इंसान कोशिश कर रहा है, वो सब चीजें तो थी ही नहीं शादी में। शादी के लिए असल चीजें दुल्हन की इजाजत, अब इसमें कोई पैसे तो लगते नहीं है, दूल्हे का कबूल करना, इसमें भी कोई पैसा, हाँ एक खर्चा है जो बाकायदा खर्चा है वो है मेहर देना, बाकी इसके अलावा निकाह है वो मस्जिद में हो जाएगा,
तो ये सारी की सारी जो प्रोसेस है पूरी के पूरी निकाह की, शरीयत ने जो कही है तो वो तो बहुत सादा है। इसके अलावा जितनी भी चीज़ें दाखिल हुई, दावत, दावत पर दावत, दावत के बाद दावत, फिर उसके बाद बहुत सारी रस्में कि फुला रस्म, ये रस्म, वो रस्म, वो सारी के सारी चीज़ें जब दाखिल हुई तो फिर इंसान परेशान हो गया। वरना हुजूर के ज़माने में सादगी, ऐसी सादगी का तसव्वुर था, ऐसी सादगी का कि हुजूर का एक निकाह हजरत सफिया रजी अल्लाह अन्हा से सफ़र में हो गया, चालू सफ़र में जर्नी चल रही है, जंग से आ रहे हैं और रास्ते में निकाह हो गया और वलीमा भी रास्ते ही में हो गया। हुजूर ने फरमाया कि भाई खाना जिसके पास जो जो हो लाओ, हमारे दस्तरखान पर रखो, सब बैठ के खा लेते हैं, ये हो गया निकाह का वलीमा, ख़त्म बात। ये सादगी थी। वरना आज लड़के की उम्र हो गई है, लड़की की उम्र हो गई है, दोनों फोन पर बातें कर रहे हैं और गुनाहों कर गुनाह करते जा रहे हैं, उनकी वजह से उनके माँ बाप गुनहगार हो रहे हैं और माँ बाप से पूछे निकाह क्यों नहीं कर रहे हैं, तो कहेंगे कि अभी हमारी तैयारी नहीं है। अरे किस चीज़ की तैयारी? हदीस कह रही है या माशर शबाब, नौजवानों, मन सता अमिन कुमुलबा, जो निकाह की ताकत रखता हो, बीवी का खर्चा अदा कर सकता हो, बीवी के लिए रहने का एक कमरा हो, बीवी के कपड़े और अब जो खुद खाता है वो खिला सकता हो, तो हुजूर ने फरमाया फल यतज़वज, बस अब कर दो जल्दी से निकाह, फइन्नहु अग़ज़्ज़ु, इसकी वजह से जिंदगी पाक हो जाएगी। लेकिन ये तैयारी क्यों नहीं है? मस्नूई तकल्लुफात जो है अभी वो करना बाकी है, जहेज अभी वो तैयार करना बाकी है, बीवी लड़की को अभी अलमारी देनी बाकी है, पलंग देना बाकी है, फ्रिज देना बाकी है, ये सब उसको देना था ही नहीं। ये लड़के को कहा तू कर सकता है, तू उसको बर्दाश्त कर सकता है तो शादी कर, वरना तो भाई तू रोजे ही रख, ये तेरे लिए बेहतर है। जब तू खर्चा ही नहीं अदा कर सकता है तो तेरे लिए यही बेहतर है। तो अलगर्ज अजीज बुजुर्गों को, इस्लाम बहुत सादा मजहब है, सादगी वाला। आप जिंदगी का किसी जगह, नेचुरल दीन है ये, बिल्कुल फितरी दीन है, यानी इतना फितरी दीन है कि एक इंसान बहुत आसानी के साथ अपनी जिंदगी को गुजार सकता है, न इसमें किसी किस्म की तकल्लुफात है। सारे तकल्लुफात अब आप मौत मैयत के अंदर आप उठाकर देख लीजिए, इंतकाल के मौके पर इस्लाम ने क्या कहा, जब इंतकाल हो जावे तो उसके उसूल बताए कि इसी तरीके से उसको गुसल दे दिया जावे। गुसल कैसे दे दिया भाई? जैसे खुद नहाते हो ऐसे उसको गुसल दे दिया जावे, उसके बाद कफन दफन का इंतजाम कर दिया, उसके बाद उसको दफन कर दिया जावे, नमाज जनाजा पढ़ा दी जाए, फिर दफन कर दिया, ये मामला खत्म हो गया। अब इसके साथ कितनी सारी चीजें जुड़ गई, तीजा भी करना है, चालीसवा भी करना है, खाना भी पकाना है, भईपा भी करना है, फुला भी करना है, ये सारी चीजें जब दाखिल हो गई तो ऐसा मालूम होता है इंतकाल नहीं हुआ है, ये कोई फंक्शन चल रहा है। इस्लाम बहुत हर जगह के ऊपर उसने सादगी के अपनाने का हुक्म दिया है, बहुत सादगी के अपनाने का हुक्म दिया है इस्लाम ने, हर मौके पर ये फरमाया। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर जिंदगी सही माना में पढ़ेंगे, आजकल जो टेंशन और परेशानी की सबसे बड़ी वजूहात जो है, जो खामखा के तकल्लुफात हमने अपनी जिंदगी में ले लिए, भाई ये नहीं करेंगे तो फुला नाराज हो जाएंगे, ये नहीं करेंगे तो ये तो करना ही पड़ेगा। अरे किसके लिए करना पड़ेगा? आपके पास है तो कीजिए, नहीं है तो आसानी के साथ रुख्सत कर दीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह हुए, कितने निकाह के अंदर मेहर जो थे वो 500 दिरहम थे, आम तौर पर जो निकाह के अंदर 500 दिरहम मेहर थे। एक मौका आया जहां नजाशी बादशाह है, उसने गालिबन एक मेहर का अदा किया, उसमें 2 लाख या उसके आसपास मेहर था तो वो उस टाइम पर अदा किया, वरना जो था उसमें से निकाह कर दिया गया। हजरत अली रजी अल्लाह ने फरमाया आपके पास जो सामान है उसको लेकर आ जाओ, तो वो एक जीरा थी जो पहनने के लोहे की जो आती है, उसको बेचा, उसको बेचने के बाद मेहर अदा हो गया, खाने वालों के लिए खाने का उसमें से इंतजाम हो गया, बस ये दखल लो। ये नहीं कि हजरत अली से फरमाया हो कि 6 महीने बाद अपने शादी रखते हैं, वलीमा करेंगे, अभी कमाओ इसके लिए और फिर उसके बाद करेंगे, नहीं, जिस मौके पर बस हो गया है और जिस मौके पर तैयारी हो गई है। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ने फरमाया बेटी मगरिब बाद रुखसती है, असर बाद दुल्हन को पता चलता है, मगरिब बाद रुखसती है। क्यों? सादगी थी वहां पर, जिंदगी हकीकत में गुजारी जाती थी वहां पर, दूसरों को देखकर जिंदगियां नहीं गुजारी जाती थी। आज जिंदगियां दूसरों को देखकर गुजारी जा रही है, इसकी वजह से इंसान ये बेसुकूनी के अंदर मुब्तला है। स्टेटस का मसला है, तसन्नु का मसला है, बनावट का मसला है, दिखावे का मसला है, ये सारी के सारी चीज़ें दाखिल हो गए। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें सही समझ देवे।
वरना उसकी वजह से होगा ये है कि इंसान कर्जों के अंदर मुब्तला, परेशानियों के अंदर घिर जाता है, जिंदगी अजीरन यानी बेसुकून बन जाती है उसकी वजह से। जो है उसके मुताबिक इंसान जब जिंदगी गुजारता है तो वो बहुत पुरसुकून उसकी जिंदगी होती है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें सही माना में अमल की तौफीक अता फरमावे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।